अगर आपको भी अभी तक साउंड इफेक्ट नहीं मिला है तो आइए बताता है कि ऐसी वेबसाइट जहां से आप बिल्कुल फ्री में A to Z साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपको ये वाली वेबसाइट ओपन कर लेना है और आप यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे तो आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। और जो भी साउंड इफेक्ट अगर आपको नहीं मिल रहा है तो सर्च का ऑप्शन दिख रहा है, आप यहाँ पे सर्च पे क्लिक करेंगे और जो भी कैटेगरी का आपको साउंड चाहिए वो यहाँ पे सर्च कर लेंगे। सर्च करने के बाद उसी कैटेगरी में आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे और उस साउंड इफेक्ट को आप सुन भी सकते हैं प्ले करके। और सुनने के बाद में डाउनलोड का ऑप्शन भी दिया है, आप डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके उसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको पर्सनली आपके DM में भेज दूंगा, लेकिन उससे पहले आप हमें फॉलो करके कमेंट कर देना, वेबसाइट आपको आपके DM में भेज दिया जाएगा।